काफ़ी मंथ से यूज़ कर रही हूँ और ये खाने के साथ साथ हेल्दी भी है। जो मैं बाकी प्रोटीन अपने युवान को देती थी उससे कई बार वो वॉमिटिंग कर देता था, बट जब से मैंने ये देना शुरू किया है वो बहुत अच्छे से खाता है और उसे पसंद भी है, दूध भी पी लेता है। और इसकी खासियत ये है कि इसमें जो है जागरी पाउडर है और सारे अच्छी चीज़ें, इसमें शुगर का यूज़ नहीं। तो मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। बस ये है कि ये थोड़ा सा कॉस्टली है, बाकी तो अच्छा है। थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है, क्वांटिटी कम मिलती है, बट है बहुत बेहतर। मैं ले रही हूँ। मेरी बेबी को तो ये बहुत पसंद आया। आई होप आपको भी पसंद आएगा, ज़रूर लीजिए लाइक सब्सक्राइब। थैंक यू।